हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ज्ञान स्टूडियो। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक और नई जानकारी। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप किस तरह से घरेलू उपचार की सहायता से अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी हल्दी का प्रयोग, कि आप हल्दी का प्रयोग किस तरह से कर सकते हैं अपनी सूखी खांसी या फिर खांसी को ठीक करने में। लेकिन फ्रेंड्स, यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। यहाँ पर आपको हेल्थ से रिलेटेड ढेर सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसके साथ ही आप बेल के आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। फ्रेंड्स, हल्दी एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है और इसका जो प्रयोग है विशेष रूप से सूखी खांसी पर ज़्यादा प्रभाव डालता है। लेकिन आपको खांसी है तो भी ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगी। मैं आपको बताऊंगी कि आपको हल्दी का प्रयोग किस तरह से करना है। आप इस तरह से हल्दी का प्रयोग करिए तो यह आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। आपको क्या करना है, एक बर्तन में उबलते हुए आधा पानी आपको उसमें डालना है और उस पानी को उबालना है और उसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर आपको मिलाना है। आप चाहें तो इसमें दालचीनी भी मिला सकते हैं। इनको 1 से 3 मिनट के लिए आप उबालें और शहद का 1 बड़ा चम्मच आप इसमें मिलाएं। इसे आप डेली यदि लेते हैं तो इससे आपकी जो कंडीशन होती है उसमें बहुत ही जल्दी सुधार होता है। एक और तरीका मैं आपको बताती हूँ, एक और प्रयोग मैं आपको हल्दी का बताती हूँ। आपको क्या करना है, हल्दी की जो जड़ होती है आप उसे भूनें और एक मुलायम पाउडर की तरह आप उसे पीस लें और पानी और शहद के साथ इस मिश्रण को दिन में 2 बार आप पिएं। तो इससे आपको सूखी खांसी हो या फिर खांसी हो या वायरल इन्फेक्शन की वजह से यदि आपको सर्दी जुकाम हो गया है, खांसी की प्रॉब्लम हो रही है, तो भी यह जो उपाय है बहुत ही इफेक्टिव होगा। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। यदि ये जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक यह वीडियो पहुँच सके।